एक बार की बात है। जंगल में शेर सब पर राज करता था। सारे जानवर उससे डरते थे। लेकिन एक दिन एक नन्ही चिड़िया उसके पास आई और बोली, महाराज, ताकत से बड़ा दिमाग और दयालुता होती है। शेर हंस पड़ा, इतनी छोटी चिड़िया मुझे क्या सिखाएगी। कुछ ही देर बाद शिकारी आए और शेर को जाल में फंसा लिया। शेर दहाड़ता रहा मगर कोई मदद को नहीं आया। तभी वही नन्ही चिड़िया आई और उसने अपने नुकीली चोंच से जाल की रस्सियां काट दी। शेर आजाद हुआ। उसने झुककर कहा, आज तुमने मुझे सिखा दिया कि छोटा हो या बड़ा, हर किसी की अहमियत होती है। उस दिन से शेर ने जंगल में डर नहीं, बल्कि दया और दोस्ती से राज किया।